लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़ों को काट कर बस और ट्रक बनाता 16 साल इकराम शब्बीर को काम करता देखकर लोग इसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, मगर इसे आज तक कोई ऐसा कदरदान नहीं मिला जो इसके फ़न की कदर कर सके। इकराम शब्बीर का कहना है, ये गाड़ी बनाने का मुझे शौक बहुत है। तो पहले भी मैंने छोटी छोटी गाड़ी बहुत सारी बनाई हैं, 20-25। तो अब मेरा मज़ीद इरादा है कि और मैं बड़ी गाड़ियाँ बनाऊँ। अगर हुकूमत या मुखय्यर हज़रात तावन करें तो ये ऐसी गाड़ियाँ भी बना सकता है इसमें एक छोटा बच्चा भी बैठ सके। इकराम शब्बीर ने बताया, मैं 4 दिन को काम करता हूँ, किसी के पास 200-300 रुपया वहाँ से मुझे मिलता है, तो ये फिर उनके ऊपर खर्चा करता हूँ। तो तलीम कुछ भी नहीं है, बस यही शौक़ था बनाने का और यही बना रहा हूँ। 20-25 बनाई हैं, जिसमें आधी बिकी हैं और बाकी ये पड़ी हुई हैं 3-4, बचत वगैरह नहीं हुई है। और याद इसमें 15-16 हज़ार रुपया एक गाड़ी में आता है। इकराम शब्बीर ही नहीं, पाकिस्तान में ऐसे कई नौजवान मौजूद हैं, अगर हुकूमत इनकी तरफ तवज्जो दे तो इनके फ़न से भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल किया जा सकता है। शाम के औकात में जब इकराम शब्बीर अपनी तैयार करदा गाड़ियाँ लेकर सड़क पर निकलता है तो लोग जमा हो जाते हैं और इसके फ़न की तारीफ किए बगैर नहीं रह सकते। इकराम शब्बीर के फ़न के परस्तार तो बहुत हैं, लेकिन अभी तक इसे इसके फ़न का कोई कदरदान नहीं मिला। साजिद युवा दुनिया न्यूज़ का उठा।